सो गाइस, तो कैसे हम लोग आ चुके हैं फिर से एक मज़ेदार वीडियो में। आज से मैं बोला था माइनक्राफ्ट में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, इसलिए मैं फ्री फायर खेलूँगा 6 मंथ से। और एक बोल रहा हूँ, एक हफ्ते में, एक वीक में 1 वीडियो आएगा माइनक्राफ्ट का, ठीक है। और 1 मंथ नहीं, 1 मंथ में एक वीडियो आएगा, क्या बोलते हैं, माइनक्राफ्ट का। और एक वीक में रोब्लॉक्स का एक वीडियो आएगा। और नहीं आया तो प्लीज़ भाई कुछ मत बोलना। और मैं बोल रहा हूँ कि स्टार्ट करते हैं अब। चलो, तो ऐसे हम लोग आ चुके हैं। कैसे भी खरीदते कर तो कर लिया मेरा मनपसंद गान्स। और चलो बंदे को मारने चलते। 1 मिनट, बंदा भी प्रो है। हाँ वो बंदा और शॉट बहुत अच्छा। अब सेकंड राउंड कहाँ से आ रहा है बंदा, कैसे आ रहा है? अच्छा वही, फिर मैं खेलता भी नहीं हूँ, बहुत दिन बाद खेल रहा हूँ। फिर भी देखते क्या होता है। बंदा कलेक्ट कर देगा गान्स, उसका मन पसंद, मुझको मारना पड़ेगा इससे। मैं बहुत दिन बाद खेल रहा हूँ, फिर उससे खेलने डब्लू भाई मैं नहीं चला सकती इसको, बहुत दिन बाद खेल रहा हूँ। तो चलाने का कोशिश करेंगे, तो बस चलाने का कोशिश करते हैं। टेम्स दिया से भाई, बंदा कुछ तो चालाकी करके रखा था खुद पे। मैं आते ही मुझको हेडशॉट मारेगा, बट बॉडी शॉट मारा है मुझको। बहुत क्रूएल बंदा है। तो बहुत अच्छा प्लान है। भाई बंदा ये बहुत अच्छा चलाता है, क्या बोलते हैं, स्नाइपर। हाँ स्नाइपर बहुत अच्छा चलाता है। हाँ मैं बोला ना, बंदा स्नाइपर एक बहुत अच्छा चलाता है। साले मुझको स्नाइपर सिखाने आया है। भाई बंदा बहुत प्रो बंदा है स्नाइपर में, बहुत अच्छे से चलाता है स्नाइपर। इसके लिए तो एक लाइक बनता है। स्नाइपर किंग है बोलने में। चलो मेरा मनपसंद क्या है भाई, मेरे पास ये 2 ही है। हाँ ये 2 ही था, मेरा मनपसंद का कुछ नहीं है। चलो अब बंदे को मारने चलता है। हाँ बहुत मज़ा आएगा। इस बंदे को सब कुछ का ही ऑफर हूँ मैं, बट क्या करूँ मैं। और नहीं MP5 यूज़ करना था मुझको भाई, बहुत गंदा चीज़ हुआ भाई मुझे। मेरे को MP5 यूज़ करना था, बंदा जीत जाएगा। लेकिन सही बात नहीं करूँगा।
आप दिखाते हैं असली खेल किसको बोलते हैं साले पूरे हेडशॉट मारा था रे मिल गया तू। आप देख लो भाई बहुत हो चुका है आप पूरा हेडशॉट में हिट करता है बहुत मजा कर लिए हो अब हेडशॉट में हेडशॉट खाएगा। भाई इमार्ट से मिल दिया है आप तो दिया मेरा सब इमार्ट से ना आ रहा है हेडशॉट। मैं बोला ना हेडशॉट में हेडशॉट खाएगा आप। चलो बंदे को छोड़ते हैं अभी पीछे से कोई बड़ी बंदा नहीं है बंदा भाग को पीछे हेडशॉट दिया अब खुद को डील्स कर रहा है बंदा। मैंने खुद को रील कर दिया था बट मार दिया मैंने और इस पे एक लाइक बनता ही है। तब तक के लिए गुड बाय।